अस्सलाम वालेकुम। अगर आप खांसी, गले की खराश, नज़ला, बलगम से परेशान हैं और दिन रात आपको खांसी चैन नहीं लेने दे रही, कोई भी दवाई काम नहीं कर रही, तो यकीन माने अगर आपने ये रेसिपी एक दफ़ा इस्तेमाल कर ली तो आपको एक दफ़ा के इस्तेमाल से ही ऐसा सुकून मिलेगा कि आप मुझे दुआएं दिए बिना रह नहीं पाएंगे। और अगर आप रोज़ाना रात को सोने से पहले नीम गर्म पिएँ तो 2 से 3 दिन में आपको खांसी में वाज़े फ़र्क महसूस होगा। और पुरानी खांसी के लिए मुसलसल 5 से 7 दिन इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह आपको मुकम्मल आराम मिलेगा। ये खालिस देसी इलाज है, बग़ैर किसी नुकसान के, कुदरती ताकत से भरपूर, आज़मूदा और महफूज अपनी सेहत के लिए इसको एक बार ज़रूर आजमाएं। इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 1 से 1.5 इंच जो है वो अदरक का टुकड़ा लिया है और साथ ही मैंने कच्ची हल्दी ली है। दोनों को मैंने बहुत अच्छी तरह से धो लिया। आप चाहें तो छील सकते हैं, मैंने बगैर छीले इस्तेमाल किया है। अच्छी तरह वॉश कर लें तो आप इनको बगैर छीले भी इस्तेमाल कर सकते हैं। 1 इंच का ही हल्दी का टुकड़ा लिया है। अगर आपके पास कच्ची हल्दी ना हो तो फिर आप नॉर्मल वाली जो पिसी हुई हल्दी होती है वो आधा चाय का चम्मच इस्तेमाल कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों को हमने इस तरह से कूट लेना है। अदरक खांसी और गले के लिए बहुत ही ज़्यादा मौसर है। ये बलगम को खारिज करती है, गले की सोजिश और ख़राश को कम करती है, सांस की नालियों को साफ़ करती है। इसके अलावा हमने जो हल्दी ली है ये कुदरती एंटीबायोटिक है। ये गले की सूजन और जरासीम को ख़त्म करती है, क़ुव्वत मुदाफ़त को बढ़ाकर बार बार होने वाली खांसी से बचाती है। हरी इलायची गले को खुशबूदार और नरम बनाती है, आपके मुंह की स्मेल को ख़त्म करती है और खुश्क खांसी में आपको फ़ौरन आराम देती है। तो मैंने यहाँ पे 5 कप पानी जो है वो पैन में डाल दिया है। इसको जो है हम चूल्हे पे रख देंगे और जैसे ही इसमें उबाल आ जाएगा तो इसमें हमने जो अदरक, हल्दी और हरी इलायची कूट के रखी है ये हम इसमें शामिल कर देंगे। आप चाहें तो क्रश भी कर सकते हैं, लेकिन कूटना मेरा ख्याल है ज़्यादा बेहतर है, इससे इसके जूसेस ज़्यादा अच्छे निकल आते हैं बाहर। साथ ही हम इसमें 7-8 साबुत काली मिर्चें डालेंगे, इसके साथ ही 6-7 लौंग डाल देंगे और इसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे यहाँ पे 1.5 से 2 इंच का दालचीनी का टुकड़ा, सिनेमन स्टिक्स। तो होल पेपरकॉर्न डालने हैं आपने, क्लोव्स डालने हैं, सिनेमन स्टिक डालनी है, जिंजर, टर्मरिक और ग्रीन कार्डमम। साथ ही हम एक बे लीफ तेज़पात डालेंगे। इसके साथ ही हम यहाँ पे मुनक्का जो है वो खांसी के लिए एक बेहतरीन कुदरत का तोहफ़ा है। ये हम यहाँ पे तकरीबन 8 से 9 डाल देंगे। छोटे साइज़ के हों तो 10-11 डाल दीजिएगा, बड़े साइज़ के हों तो 8-9 डाल दीजिएगा। इन सब चीज़ों को हमने यहाँ पे पकने के लिए रखना है और इतनी देर पकाना है कि ये तकरीबन आधा रह जाए। हमने इसमें जो सारी चीज़ें इस्तेमाल की हैं, इसमें जो साबुत काली मिर्च है, काली मिर्च बलगम को ढीला करती है, सांस की नालियों को खोलती है और गले की जलन को कम करके सांस लेना आसान बनाती है। लौंग जो है वो कुदरती एंटीबायोटिक है, खांसी, गले के दर्द और ख़राश में फ़ौरी सुकून देती है और आवाज़ को साफ़ करती है। दालचीनी जिस्म को कुदरती गर्मी देती है, नज़ला और ज़ुकाम में मदद करती है और गले की खराश को ख़त्म करके आपको सुकून देती है। इसके साथ साथ हमने जो तेज़पात, बे लीफ डाला है ना, ये जिस्म के फाजिल मादे निकालता है, बलगम को पतला करने में मदद देता है और गले के दर्द में नरमी पैदा करता है। जब ये सारी चीज़ें पक पक के आधी रह जाएंगी तो हमने यहाँ पे 1 खाने का चम्मच भर के देसी शक्कर डाली है। आपके पास गुड़ है तो आप वो भी डाल सकते हैं। और अगर आप चाहें तो जब ये इसकी तेज़ गर्मी जो है वो थोड़ी कम हो जाए, तेज़ गर्म चीज़ में शहद नहीं डाला जाता है, हल्की सी गर्माइश कम हो जाए तो फिर आप इसमें शहद भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद आप इसको इस तरह से छान के इस्तेमाल करें। हमने इसमें जो मुनक्का डाला है ये खुश्क खांसी के लिए बेहतरीन है, गले को चिकना करता है, आवाज़ को नरम बनाता है और खांसी से होने वाली जलन को ख़त्म करता है। देसी शक्कर, गुड़ जो है वो गले को नरम करता है, खांसी के दौरान खराश को कम करता है और जिस्म में फ़ौरी तवानाई देता है। लीमू डालेंगे हम इसमें, जिससे फ्लेवर भी अच्छा आएगा और इसके साथ साथ लीमू में विटामिन सी बहुत ज़्यादा पाया जाता है। ये क़ुव्वत मुदाफ़त बढ़ाता है, बलगम को घुलाता है और गले के लिए कुदरती तौर पर गले को साफ़ करता है। तो ये रेसिपी आपने इस्तेमाल करनी है और रात को सोने से पहले आप इसको इस्तेमाल करें। इसके बाद पानी का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें और गर्म आपने इसको लेना है। और रेसिपी कौन से सिटी या कंट्री से देख रहे हैं कमेंट्स में ये ज़रूर बताइएगा। फ़ायदा हो तो कमेंट्स में फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा। मुझे दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। मैं अपने लिए बना रही थी तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर करती हूँ। एक दफ़ा के इस्तेमाल से इससे मुझे बहुत ज़्यादा आराम मिला। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।